प्रकृति से बड़ा कलाकार है क्या कोई कहीं। इस बात को कहने में मुझे अतिशयोक्ति भी कोई नहीं। इसकी हर बात है मनोरम, इसकी हर कला में है लोभन, इसकी हर एक रचना में रम जाते हैं मेरे लोचन। जो सुबह बनाएगी सुंदर सी सिंदूरी घर, बहाएगी संगीतमय पवन जो मोह लेगी सबके में। सूर्य के स्वागत में बिछाएगी सुगंधित सौम्य सुमन, सूर्य को सर पर भी चढ़ाएगी सबके, पहुँचाएगी जब मध्य गगन। सूर्यास्त के समय लाएगी सुरमई सी समीर, जो शीतल कर देगी सबके शरीर। आती है दबे पाँव जब शांत सी यामी, तारों संग फैलाती है चांद की चांदनी। तारों से चादर सजाती है, चांद को दीपक की भांति जलाती है। आसमान को कभी नीला काला रक्ताब बनाती है, जिसे व्यक्ति विशेष को सुखी दुखी क्रोध वाला दिखाती है। प्रत्येक मानवीय भावनाओं की छवि बनाती है। कभी बनाती है बादल को पानी, तो कभी बादलों में ही रच देती है परियों की कहानी। कभी बनाती है बादलों में राक्षस राजा रंग मोरपंख सी आकृति। यही कलाकार प्रकृति तो हुई ना मेरी बात से। प्रकृति से बड़ा कलाकार है क्या कोई कहीं। इस बात को दोबारा कहने में भी मुझे अतिशयोक्ति कोई नहीं। पहाड़ों पर चांदी की परत चढ़ाती है, बनाती है जैसे सुधाकर। रेत से रेगिस्तान को सोना पहनाती, चमकाती है जैसे सुधाकर। सावन में कल कल करते हैं पोखर, जब बरसात में बरसाती है सावन का पानी, तो सारे वातावरण को बनाती है आसमान। यही प्रकृति जब पतझड़ में अपने फूल पत्तों को गिराती है, तो ऐसा लगता है मानो कोई दुल्हन एक रीत निभाकर, अपना श्रृंगार उतार कर दूसरी रीत के लिए स्वयं को सजाती है संवारती है। प्रकृति से बड़ा कलाकार है क्या कोई कहीं। इस बात को फिर से कहने में भी मुझे अतिशयोक्ति कोई नहीं। इसकी हर बात में है मोहिनी, इसकी रचना ही नहीं, ये स्वयं भी है शोभिनी, जो नववर्ष में आती है दुल्हन की तरह सज संवर कर, सुंदर सुगंधित फूलों से श्रृंगार कर, मानो समाज की सारी रीत निभाती है। नई नवेली दुल्हन ससुराल वालों के लिए पहली रसोई पकाती है। जैसे नववधू घर वालों के लिए स्वादिष्ट खाना बनाती है, वैसे ही प्रकृति माँ हमारे लिए स्वादिष्ट फलों को लाती है। यही प्रकृति जब खेतों में फसलों को लहराती है, तो ऐसा लगता है कोई माँ अपने बच्चे को प्यार से सहलाती है। जैसे गृह लक्ष्मी घर को स्वर्ग बनाती है अपने व्यवहार से, अपने संस्कार से, वैसे ही प्रकृति माँ संसार को महकाती है अपने फूलों वाले श्रृंगार से। पर जब कभी ये लक्ष्मी क्रोधित हो जाती है, तो काली बन सबके पसीने भी छुड़ाती है। वैसे ही यदि प्रकृति को क्रोध दिलाओगे, तो उसके तेज मात्र से झुलस जाओगे। प्रकृति को दोगे अकारण व्यथा, तो निश्चय ही रच देगी संसार के प्रलय की कथा। आंसू उसकी आंखों में दुख के लाओगे, तो बदले में नम्रता नहीं पाओगे। प्रकृति के प्रेम को ना समझ पाओगे, तो पानी की बूंद मात्र के लिए तरस जाओगे। किंतु वहीं आंसू यदि खुशी की आएंगे, तो उससे सींचे फूल धरा को महकाएंगे। वही पुष्प नव सृजन का कारण बन जाएंगे, जो इस धरा को, इस अग्नि को हरी पीली श्वेत सजीली ओढ़नी से सजाएंगे।